विश्व पर्यावरण दिवस 2024 भूमि पुनर्स्थापना मरुस्थलीकरण और सूखा प्रतिरोध विश्व पर्यावरण दिवस 2024 का आयोजन 5 जून को किया जाएगा जिसका प्रमुख विषय भूमि पुनर्स्थापना मरुस्थलीकरण और सूखा प्रतिरोध होगा इस वर्ष का मेजबान देश सऊदी अरब है जो अपनी राजधानी रियाद में इस महत्वपूर्ण आयोजन की मेजबानी करेगा थीम और उद्देश्य इस वर्ष का थीम भूमि पुनर्स्थापना पर केंद्रित है जो पर्यावरणीय स्थिरता के लिए महत्वपूर्ण है मरुस्थलीकरण और सूखा जैसे समस्याएं सीधे तौर पर लाखों लोगों की आजीविका को प्रभावित करती हैं। भूमि पुनर्स्थापना से न केवल कृषि उत्पादन में वृद्धि होती है बल्कि यह जैव विविधता को भी बढ़ावा देती है और कार्बन को संचित करने में मदद करती है मेजबान देश सऊदी अरब सऊदी अरब ने पर्यावरणीय संकटों से निपटने के लिए ठोस कदम उठाने का संकल्प लिया है रियाद में आयोजित इस कार्यक्रम के माध्यम से सऊदी अरब वैश्विक समुदाय को भूमि पुनर्स्थापना के महत्व के बारे में जागरूक करेगा और मरुस्थलीकरण से लड़ने के लिए नए समाधान प्रस्तुत करेगा इसके अलावा इस वर्ष का आयोजन भी सऊदी अरब में दिसंबर में किया जाएगा जो भूमि पुनर्स्थापना और मरुस्थलीकरण से निपटने के प्रयासों को और बढ़ावा देगा महत्व भूमि पुनर्स्थापना का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि यह खाद्य सुरक्षा जल संसाधनों के प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन के प्रतिरोध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है एक स्वस्थ भूमि प्रणाली सूखा प्रतिरोध को बढ़ावा देती है और पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली में सहायक होती है सहभागिता विश्व पर्यावरण दिवस का उद्देश्य सिर्फ जागरूकता बढ़ाना ही नहीं बल्कि सामुदायिक भागीदारी को भी बढ़ावा देना है इस दिन को मनाने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों और गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा जिसमें लोग ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से भाग ले सकते हैं निष्कर्ष विश्व पर्यावरण दिवस 2024 भूमि पुनर्स्थापना मरुस्थलीकरण और सूखा प्रतिरोध के प्रति वैश्विक प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है सऊदी अरब की मेजबानी में इस आयोजन के माध्यम से हमें उम्मीद है कि अधिक से अधिक लोग इस दिशा में सक्रिय रूप से योगदान देंगे और पर्यावरण संरक्षण की दिशा में ठोस कदम उठाएंगे एक डॉट पुनर्चक्रण प्लास्टिक कागज धातु और कांच जैसी वस्तुओं का पुनर्चक्रण करें दो ऊर्जा की बचत ऊर्जा की बचत के लिए बिजली के उपकरणों को जब उपयोग में न हो तो बंद कर दे तीन डॉट पानी की बचत पानी का उपयोग सोच समझ कर करें और लीक को ठीक कराए चार डॉट पौधारोपण अधिक से अधिक पेड़ लगाएं और उनकी देखभाल करें पांच स्थानीय उत्पादों का समर्थन स्थानीय उत्पादों का उपयोग करें जिससे परिवहन से होने वाले प्रदूषण को कम किया जा सके छे सार्वजनिक परिवहन व्यक्तिगत वाहनों की बजाय सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करें। सात प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन न करें और उनका संरक्षण करें। आठ जैविक खेती जैविक खाद्य पदार्थों का उपयोग करें और रासायनिक कीटनाशकों से बचें। नौ प्लास्टिक का उपयोग कम करें। प्लास्टिक की थैलियों और बोतलों का उपयोग कम करें। दस कचरा प्रबंधन कचरे को उचित स्थान पर डालें और जैविक व अजैविक कचरे को अलग अलग रखे ग्यारह कम कार्बन फुटप्रिंट उन उत्पादों और सेवाओं का चयन करें जिनका कार्बन फुटप्रिंट कम हो बारह डॉट वातावरण की सुरक्षा हानिकारक रसायनों और प्रदूषकों का उपयोग कम करें तेरह जल संसाधनों का पुनः उपयोग बारिश के पानी को संग्रहित करें और उसे पुनः उपयोग में लाएं।